सब्सक्राइब करें आर्मी फॉलोअर हरविंदर सिंह चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आर्मी फॉलोअर और डेविल्स टेक्निकल डाटा में। आज आपको मैं 5.56 इंसास राइफल के बारे में बताने जा रहा हूं। ये एक स्वदेशी हथियार है जो कि मेड इन इंडिया के तहत बनाया गया है। इसे डीआरडीओ की तरफ से डिफेंस के लिए तैयार किया गया है। और अब मैं 5.56 इंसास राइफल के टेक्निकल डाटा के बारे में बताने जा रहा हूँ। 5.56 इंसास राइफल जो कि स्वदेशी हथियार है और इसकी लेंथ अगर बट फिक्स है तो 945 अगर बट फोल्डेबल है तो 750 अगर बट एक्सपेंडेबल है तो 960 ये तो होगी इसकी बट की बात। अब अगर इसके साथ बैनेट लगा दिया जाए तो 1110 इसकी लेंथ हो जाती है और अकेले बैनेट की लेंथ 285 है। दोस्तों, अब करते हैं इसके वेट की बात। 5.56 इंसास राइफल का वेट विदाउट मैगजीन 4.018 kg है और वेट विद एम्प्टी मैगजीन 4.108 kg। इफ मैगजीन इज फिल्ड विद राउंड तो इसका वेट 4.373 होता है और खाली मैगजीन का वेट 90 ग्राम और भरी हुई मैगजीन का वेट 355 ग्राम्स। एट लास्ट आपको बैनेट का वेट और बैनेट के काम के बारे में बताऊंगा। तो बैनेट का वेट 305 ग्राम और टाइप ऑफ बैनेट यूज इन 5.56 इंसास राइफल इज मल्टीपर्पज बैनेट। फॉर एग्जाम्पल, इसे हम कटिंग, हैमरिंग, स्क्रू ड्राइविंग और डिगिंग और भी बहुत से काम में ला सकते हैं। तो दोस्तों, ये था टेक्निकल डाटा और अगली वीडियो में मैं आपको इसकी मजर वेलोसिटी, इफेक्टिव रेंज, साइटिंग रेडियस, टाइप ऑफ साइट यूज्ड, रेंज मार्क, principle in which insas rifle works, type of fire can be made, types of ammunition are used के बारे में बताऊंगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको आज का टॉपिक पसंद आ गया होगा और आप चाहते हैं कि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो बनाओ तो प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल आर्मी फॉलोअर हरविंदर सिंह और प्लस बेल आइकन। थैंक यू।